चलते फिरते मैं खुशामदीद। मैं अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में मौजूद हूँ, जहाँ पे 2022 की हैवी स्नोफॉल के बाद आप देख सकते हैं यहाँ का वेदर, यहाँ पे कितनी ज़्यादा स्नो पड़ी है। आइए मैं आपको दिखाती हूँ इतनी हैवी स्नोफॉल के बाद यहाँ की ज़िंदगी मामूल के मुताबिक चलती रहती है और किस तरीके से लोग यहाँ स्नोफॉल एंजॉय करते हैं। अमेरिका के शुमाल मशरक़ी हिस्सों में शदीद बर्फ़बारी हुई, जिसके बाद न्यूयॉर्क में कारोबारी ज़िंदगी काफ़ी हद तक मुतासर हुई है। मगर चंद ही दिनों में यहाँ मामूलात ज़िंदगी बहाल हो गई। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ का मौसम बड़ा दिलचस्प और दिलफरेब हो चुका है। रोड से बर्फ़बारी हटा दी गई है, साफ़ कर दी गई है और तमाम तालीमी इदारों को खोल दिया गया है। यहाँ जब भी बर्फ़बारी पड़ती है तो अमूमन लोग एंजॉय करते हैं, घरों से निकलते हैं। मगर इस बार बर्फ़बारी में ज़्यादातर लोगों ने अपना वक्त घरों में गुजारा, सर्दी की शिद्दत और बर्फ़बारी की शिद्दत के बाइस। इस बार रियासत कैरोलिना सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ, मगर अब वहाँ भी ज़िंदगी मामूल के मुताबिक आ चुकी है। न्यूयॉर्क में हर साल इस तरह के तूफ़ान आते रहते हैं, कभी ज़्यादा शिद्दत में, कभी कम शिद्दत में। लेकिन न्यूयॉर्क की सबसे ख़ास बात यह है कि जब भी ज़्यादा तूफ़ान होता है तो हम अपने घरों के हीटर ऑन कर लेते हैं। इस बार पिछले कई सालों के मुकाबले ज़्यादा बर्फ़बारी हुई और इसकी वजह यह है कि समंदर की सतह में इजाफे से यहाँ बर्फ़बारी में भी इजाफा हो रहा है और इसीलिए तमाम एहतियाती तदाबीर यहाँ पहले से कर ली जाती हैं। चलते फिरते से दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।